थॉर, ओडिन का बेटा। सर्टर, उल्लू का पट्टा। तुम अब तक जिंदा हो? मैं मर नहीं सकता जब तक मेरी किस्मत मुकम्मल और तुम्हारा घर बर्बाद ना हो। मुझे भी कई दिनों से डरावने सपने आ रहे हैं कि एसगार्ड की लंका दहन हो रही है और तुम सर्टर पूंछ घुमाए इधर उधर फुदक रहे हो। वो सपना नहीं, रैग्नारॉक है। रुको रुको, हाँ तो रैग्नारॉक। जब मेरा मुकुट और अनंत अग्नि मिलेंगे, मेरी शक्ति चरम सीमा पे होगी। भाई एक सेकेंड, कसम से मैं हिल भी नहीं रहा, ये अपने आप ही घूम रहा है। तुम अपने इस मुकुट को अनंत अग्नि में डालोगे और फिर बड़े हो जाओगे जैसे कोई बरगद। जैसे पर्वत। तो कहाँ है वो मुकुट? यही है मेरा मुकुट। हाँ, ये तुम्हारा मुकुट है। मुझे लगा तुम्हारा एंटीना। ये मुकुट है।